मोटरसाइकिल बेचना है। कितने पीछे बोल। अरे भाई चाय दे दे जो देनी है यार, देख ले बाकी। बता दूं फिर? बता दे। 9,500 रुपये दे दूंगा। और भाई इतने में टैंकी टापे को जाते 9,500 में तो मोटरसाइकिल मंगला रहे हैं। और इसका पर लाग रहे से यो जहाज की डाल उड़ा है। अरे जहाज की डाल की बात को नहीं, मोटरसाइकिल की बात करी यार तय तो। जा 10,000 रुपये दे दूंगा। ना भाई तो जा अपने घरे काम करते थे जो है, जा 10,000 में मोटरसाइकिल बोला हो गया कि ना, इसमें जहाज का इंजन है और इंजन वर्ग का इंजन है सारा का। बेच ले फिर जा। बिक जाएगा अगर